दोस्तों आज हम देखने वाले हैं इलेक्ट्रिक केटल का इंटरनल डायग्राम, यानी इसके अंदर कौन कौन से पार्ट्स होते हैं और कैसे काम करते हैं। ये रहा हमारा इलेक्ट्रिक केटल। दिखने में सिंपल, लेकिन अंदर बहुत कुछ छिपा है। इसमें नीचे लगा होता है हीटिंग एलिमेंट जो पानी को गर्म करता है। साथ ही थर्मोस्टेट अपने आप केटल को बंद कर देता है जब पानी उबल जाता है। देखिए कैसे वायरिंग और सेफ्टी सर्किट साथ मिलकर केटल को सुरक्षित बनाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।